हेलो दोस्तों। तो ये देखो घने घने जंगल, ये हमारे घर के आसपास में है। तो मैं यहाँ पर आई हूँ लकड़ी लेने। ये देखो ऊपर भी चट्टान भी दिख रहा है। कांट को ना हमारा कांट हो। और ये हमारा मंदिर, और ये हूँ मैं, और ये है पीछे डोका। इसमें लेके जा रही हूँ मैं लकड़ी। अब उठाऊँ कैसे, मच्छर भी काट रहे हैं।